Hello students, how are you all? I hope all are fine. Today I am going to teach you computer subject chapter 1. In our previous video, we will read the chapter 1 completely. Now we will complete the exercise of chapter 1. So please open your computer book in page number 10. In page number 10, activity first is there. The question is, write I for input devices and O for output devices in the circle. In this question, if the question is related to input device, you will write I in the circle, and if the question is related to output devices, you will write O in the circle. I also explain it in our previous video how to do it, and it was your homework, but no one students do this. Okay, now I will complete this. You will also write the answers in your book with the help of pencil. Okay, so start. Write I for input device and O for output devices in the circle. इसमें जो बहुत सारे आपको points दे रखे हैं, name दे रखे हैं, अगर वो input device है तो उसके circle में आपको I लिखना है, और अगर वो output device है तो उसके circle में आपको O लिखना है. तो question number first point लिखा है यहाँ पे आपको monitor. तो जो monitor होता है वो आपका होता है output device, इसलिए हम यहाँ पर O write करेंगे. Okay, you also write with me in your book with the help of pencil. Don't use any color of pen in your book. Okay, now second, keyboard. Keyboard is a input device, so we write I in the circle. Next is laser printer. Laser printer is a output device, so we write O. Projector also output device, so we will write O for output. Now inkjet printer is also output device, so we will write O. And web camera. Web camera is an input device which is used to send live pictures to my computer, so it is input device, so we will write I in this circle. Light pen is also input device because it is a pointing device, so we will write I in the circle. Next one, scanner also is input device, so we will write I in the circle. And next, joystick. Joystick is used to play games on the computer, so it is also an input device, so we will write I. Next, microphone is also input device because it gives sounds or voice input to the computer, so we will write I. So we will write I in the circle. Now next, speaker is an output device, so we will write O. And last, touchscreen ATM. It is also input device, so we will write I. So dear students, you also write that answers in your book. Okay. Now page number 11. Question number A of exercise. यहाँ पर हम एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है उसको हम स्टार्ट करेंगे, उसको कंप्लीट करेंगे. टिक द करेक्ट आंसर. यहाँ पर हमको क्वेश्चंस हैं, उसके जो करेक्ट आंसर है उस वाले सर्कल पे हमको टिक करना है. तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इज एन इनपुट डिवाइस. योर ऑप्शंस आर टच स्क्रीन, मॉनिटर एंड प्रिंटर. मॉनिटर
is a output device, printer also output device, but touch screen is a input device. So we will write here, it's our answer. Okay, next question. Joystick is used for, just I told you that joystick is used to play games on a computer, so we will write here. Okay, playing games. Next question is, printed output is also card. जब हम प्रिंटर से हमारा डाटा प्रिंट करवा लेते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, हार्ड कॉपी, सॉफ्ट कॉपी एंड नॉर्मल कॉपी. तो प्रिंटेड आउटपुट इज ऑल्सो कॉल्ड हार्ड कॉपी. जब हम उसको प्रिंट करवा लेते हैं प्रिंटर से तो उसको हम हार्ड कॉपी बोलते हैं, और जब तक हम उसको प्रिंट नहीं करवाते उसको हम सॉफ्ट कॉपी बोलते हैं. डिवाइस इज नॉट यूज्ड फॉर प्रिंटिंग. अब प्रिंटिंग वर्क के लिए कौन सी डिवाइस इसमें से यूज नहीं होती है, लेजर प्रिंटर होता है, प्लॉटर होता है, बट मॉनिटर नहीं होता, इसलिए ये हमारा आंसर. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, इज यूज्ड टू रिकॉर्ड साउंड एंड वॉइस इनटू द कंप्यूटर सिस्टम. कंप्यूटर सिस्टम में साउंड और वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए हम कौन सी डिवाइस का यूज करते हैं, तो इसके लिए लिखेंगे हम स्पीकर. तो वॉइस सुनने के लिए होता है, वेबकैम वीडियो चैटिंग के लिए, ये फोटोज के लिए होता है, और माइक्रोफोन वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए और उसे कंप्यूटर में इनपुट करने के लिए होता है, इसलिए दिस इज आवर आंसर, माइक्रोफोन. ओके, इन फर्स्ट टच स्क्रीन, सेकंड प्लेइंग गेम्स, थर्ड हार्ड कॉपी, फोर्थ मॉनिटर एंड फिफ्थ इज माइक्रोफोन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन वी विल डिड. क्वेश्चन नंबर बी, राइट टी फॉर ट्रू एंड एफ फॉर फॉल्स. फर्स्ट इज द डिवाइसेस व्हिच आर यूज्ड टू डिस्प्ले द रिजल्ट्स और इंफॉर्मेशन आर कॉल्ड आउटपुट डिवाइसेस. यस इट्स ट्रू, सो वी विल राइट टी इन द बॉक्स. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, माउस इज नॉट यूज्ड फॉर विंडो बेस्ड प्रोग्राम. इट्स नॉट ट्रू, माउस इज यूज्ड फॉर विंडो बेस्ड प्रोग्राम, बट यहां पे लिखा है माउस इज नॉट यूज्ड, सो वी विल राइट एफ. द स्कैनर रीड्स द इमेज एंड सेव्स इट इन द कंप्यूटर एज ए फाइल. यस, जो स्कैनर होता है वो इमेज को रीड करता है और उसको फाइल के रूप में कंप्यूटर में सेव कर लेता है. यस इट्स ट्रू, सो वी विल राइट टी इन द बॉक्स. नाउ नेक्स्ट, वेबकैम इज यूज्ड टू सेंड लाइव पिक्चर्स टू ए कंप्यूटर. यस इट्स ऑल्सो ट्रू, सो वी विल राइट टी. नाउ नेक्स्ट, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर इज ए कलर प्रिंट. डॉट मैट्रिक प्रिंटर इज ए कलर प्रिंटर, नॉट, इट इज नॉट ट्रू, सो वील राइट एफ. ओके, सो राइट इन योर बुक ऑल्सो विथ मी. नाउ नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 12. इन पेज नंबर 12, क्वेश्चन नंबर सी, फिल इन द ब्लैंक्स. फर्स्ट क्वेश्चन इज द डिवाइसेस विच आर यूज टू गिव डाटा एंड instructions टू द कंप्यूटर आर कॉल्ड डिवाइसेस. यहाँ पे आपको उस डिवाइस का नेम लिखना है जो कंप्यूटर को डाटा और instructions देने का काम करती है. यहाँ पे हम लिखेंगे इनपुट, INPUT. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज बारकोड स्कैनर इज यूज्ड फॉर रीडिंग प्रिंटेड. जो बारकोड स्कैनर होता है वो प्रिंटेड क्या चीज को रीड करने के लिए यूज किया जाता है. यहाँ पे हम लिखेंगे जो बारकोड स्कैनर होता है वो जो बारकोड उस पे प्रिंट होते हैं उसको
रीड करने के लिए यूज होता है, बारकोड्स, PARCODES. ओके, नाउ नेक्स्ट, वेबकैम इज कॉमनली यूज्ड फॉर. जो वेबकैम होता है वो सामान्यतः किस लिए, किस प्रकार की चैटिंग करने के लिए यूज होता है? यहाँ पे हम लिखेंगे वीडियो, वीडियो चैटिंग के लिए. ओके, नेक्स्ट वन इज द स्पीड ऑफ लेजर प्रिंटर इज मेजर्ड इन. जो लेजर प्रिंटर होता है उसकी स्पीड को हम कैसे मेजर कर सकते हैं, कैसे मेजर करते हैं? तो जो लेजर प्रिंटर होता है उसकी स्पीड को हम पेज पर मिनट, पेज पर मिनट से मेजर करते हैं. नाउ लास्ट फिल इन द ब्लैंक्स इज यूज्ड टू लिसन टू म्यूजिक एंड साउंड प्लेड बाय द कंप्यूटर. कंप्यूटर द्वारा जो हम साउंड प्ले करते हैं उसको सुनने के लिए हम यूज करते हैं, क्या करते हैं? तो हम सभी को पता है स्पीकर. ओके, और आंसर इज स्पीकर. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन डी, मैच द फॉलोइंग. नाउ वी विल मैच दैट पॉइंट्स अकॉर्डिंग टू द देयर वर्क, लाइट पेन, स्कैनर, टच स्क्रीन, वेबकैम, प्रिंटर एंड मॉनिटर. सो लाइट पेन इज ए पॉइंटिंग डिवाइस, सो वी विल राइट वन आफ्टर द पॉइंटिंग डिवाइस. नंबर वन, स्कैनर इज यूज्ड फॉर स्कैनिंग, सॉरी रीडिंग द प्रिंटेड बारकोड्स एंड सॉरी फर्स्ट स्कैनर वी विल राइट बारकोड. नंबर टू फोर, या नाउ टच स्क्रीन. टच स्क्रीन इज एटीएम मशीन. ओके, वेबकैम इज यूज्ड फॉर वीडियो चैटिंग. नंबर फोर वी विल राइट हियर. एंड प्रिंटर, प्रिंटर गिव्स अस आउटपुट अस ए हार्ड कॉपी, सो वी विल राइट फाइव हियर. एंड लास्ट वन, मॉनिटर इज ए विजुअल डिस्प्ले यूनिट, सो वी विल राइट सिक्स हियर. ओके, यू ऑल्सो राइट like this 6 3 2 5 1 and 4. Now next question is, write question number E, write full form of the following. Yahan pe aapko short form mein likhe hai CRT, LED, LCD, VDU, CPS, PPM. We will write the full form of that. So first one is CRT. So we will write the full form of CRT. C means cathode. C A T H O T E. Cathode ray tube. Cathode ray tube. Second one is LED. So L means light, E means emitting, and D for diode. Now next LCD.
LCD means liquid crystal display. Now VDU, visual display unit. Next one, CPS. The full form of CPS is character per second. Character per second. Now last one is PPM. The full form of PP1 is page per minute. So write that answers. First one is CRT, cathode, CATHODE, ray, ARAY, tube, TUBE. Now second, LED. The full form of LED is light emitting diode. LIGHT EMITING and DIODE. Now next one is LCD. Liquid, LIQUID. Crystal, CRYSTAL. Display, DISPLAY. Now next, VDU, visual display unit. VISUAL, DISPLAY. Unit, CPS, CHARACTER, PERSECOND. Now last, PPM. Page per minute. PAGE PERMINUTE. Okay. Now next question in page number 13. In page number 13, question number F. Answer the following in short. यहाँ पे आपको short में answers write करना है. Okay. So question number first. Before complete the answer, name any two input devices. When we read this chapter, we also understand about the input and output devices, which devices comes in input devices and which devices is comes in output devices. So we will write two input devices after this question because there is no space for answer. So we will write here. Okay. So fun is mouse and second one is keyboard. Okay. Mouse and keyboard. Second question is, name any two output devices. So output devices first is monitor and second printer. Monitor and second printer. Now third question, name any two types of monitor. So one is LCD, second is LED.
अभी हमने इसका फुल फॉर्म लिखा है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ई में, एलईडी एलसीडी का। जैसे एलईडी मींस लाइट एमिटिंग डायोड एंड एलसीडी मींस लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर फोर, नेम एनी टू टाइप्स ऑफ प्रिंटर। सो इन दिस आंसर वी विल राइट फर्स्ट इंकजेट एंड सेकेंड लेजर। ओके, इंकजेट एंड लेजर। सो इन फर्स्ट आंसर वी राइट माउस एंड कीबोर्ड, सेकेंड आंसर मॉनिटर एंड प्रिंटर, थर्ड आंसर एलसीडी एंड एलईडी, एंड फोर्थ इंकजेट एंड लेजर। ये अपने शॉर्ट आंसर थे, इसलिए इसके आंसर्स हमने क्वेश्चन के बाद ही लिख लिए हैं। बट जो लॉन्ग नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन है, इसमें स्पेस बहुत कम है, इसके लिए हम इसके आंसर्स बुक में ही टिक करेंगे। ओके, सो क्वेश्चन नंबर वन ऑफ क्वेश्चन जी, आंसर द फॉलोइंग इन लॉन्ग। वन, व्हाट इज इनपुट डिवाइस। For this answer, we will find in our book in page number 5. So please open page number 5 in your book. Our question is, what is input device? So we will tick here the devices which are used to give data and instructions to the computer are called input devices. Okay, the devices which are used to give data and instructions to the computer are called input devices. Okay, तो यहाँ पे हम इसको यहाँ से टिक करेंगे 10 से लेकर 10। The devices which are used to give data and instructions to the computer are called input devices. हम इसको टिक कर लेंगे आंसर नंबर 1 के लिए, यहाँ पे आप राइट कर देंगे, और क्वेश्चन के बाद यहाँ पे हम पेज नंबर 5 राइट कर लेंगे, ताकि जब हम आंसर इसके लर्न करेंगे तब हमको जल्दी से इसका आंसर पता चल जाएगा कि इसका आंसर हमको पेज नंबर 5 पर मिलेगा। नाउ क्वेश्चन नंबर सेकंड, व्हाट इज आउटपुट डिवाइस। सो इट्स आंसर आल्सो वी गेट ऑन पेज नंबर 5। सो ओपन पेज नंबर 5। इन पेज नंबर 5 here is the answer of this that question. The devices which are used to display the result or information are called output devices. Okay, तो आप ये answer यहाँ से tick कर लेंगे। तो हम इसको यहाँ से लेकर the devices which are used to display the result of information are called output devices. You can view the output on the monitor or you can print it on a paper using a printer. यहाँ तक हम इसको टिक करेंगे और आंसर नंबर 2 यहाँ पर हम राइट कर देंगे। ओके, द डिवाइस से लेकर ए प्रिंटर तक हम इसको टिक करेंगे और यहाँ पर भी हम पेज नंबर 5 राइट कर लेंगे। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, What is the use of mouse in computer? यहाँ पे आपको कंप्यूटर में माउस का क्या यूज होता है, किस लिए यूज होता है, ये आपको बताना है। तो इसके लिए हम इसके आंसर को फाइंड करेंगे पेज नंबर 6 पर। सो ओपन पेज नंबर 6। तो हम यहाँ पे इसको देखेंगे माउस वाले पैराग्राफ में इसका आंसर।
तो इसके लिए हम यहाँ से इसको टिक करेंगे माउस से, थर्ड लाइंस, टू एंड हाफ लाइंस। माउस इज यूज्ड फॉर विंडो बेस्ड प्रोग्राम, इट इज यूज्ड फॉर सेलेक्टिंग एंड क्लिकिंग ऑब्जेक्ट्स ऑन विंडो स्क्रीन। यहाँ तक हम इसको टिक कर लेंगे, कहाँ से कहाँ तक टिक किया हमने। माउस इज यूज्ड फॉर विंडो बेस्ड प्रोग्राम, इट इज यूज्ड फॉर सेलेक्टिंग एंड क्लिकिंग ऑब्जेक्ट्स ऑन विंडो स्क्रीन। सो यहाँ पे हम नंबर 3 राइट कर देंगे। ओके, नंबर 3, तो हम यहाँ पर इसके क्वेश्चन के बाद भी लिख देंगे पेज नंबर 6। तो आंसर नंबर 3 इज कंप्लीटेड। नाउ क्वेश्चन नंबर 4, राइट द नेम्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ माउस यूज्ड इन कंप्यूटर। अब जो अलग अलग टाइप के जो माउस होते हैं जिनका हम कंप्यूटर में यूज करते हैं, कंप्यूटर चलाने के लिए यूज करते हैं, उनके नेम्स आपको राइट करने हैं। तो इसका आंसर भी हमको पेज नंबर 6 पर ही मिलेगा। सो वी विल टिक हियर, डिफरेंट टाइप ऑफ माउस इज दिस हियर। तो यहाँ पे हम इसको टिक कर लेंगे आंसर नंबर 4 के लिए। नंबर 1 हो जाएगा हमारा स्क्रॉल माउस, नंबर 2 हो जाएगा हमारा ऑप्टिकल माउस, और नंबर 3 हो जाएगा हमारा कार्डलेस माउस, यहाँ से नंबर 4 के लिए। ठीक है, तो डिफरेंट टाइप ऑफ माउस इज स्क्रॉल माउस, ऑप्टिकल माउस एंड कार्डलेस माउस। इसका आंसर के लिए भी हम यहाँ पर पेज नंबर 6 यहाँ पर राइट कर देंगे। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, वेयर इज द टच स्क्रीन कॉमनली यूज्ड इन। अब जो टच स्क्रीन होते हैं वो सामान्यतः कहाँ पर यूज किए जाते हैं, इसका आंसर हमको देखना है पेज नंबर 7 पर। ओके, पेज नंबर 7 पर, तो हम इसका आंसर यहाँ पर टच स्क्रीन वाले पैराग्राफ में फाइंड कर देंगे। तो अब आंसर इज हियर टच स्क्रीन। तो टच स्क्रीन आर कॉमनली यूज्ड इन कंप्यूटर, मॉनिटर, स्मार्टफोन्स एंड एटीएम। और आंसर इज हियर, सो वी विल राइट 5 हियर। ओके, सो वी आल्सो राइट पेज नंबर 7। ओके, नाउ लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर, व्हाट इज प्रिंटर, राइट द नेम्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रिंटर। आपको प्रिंटर क्या होता है उसके बारे में लिखना है, और उसके जो अलग अलग टाइप्स होते हैं उसके नेम भी राइट करना है। तो इसके लिए हम पेज नंबर 8 ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आपको पेज नंबर जो 8 है हमारा, ये पेज नंबर 8, इस पर प्रिंटर वाला जो पैराग्राफ है इसको हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे, टिक करेंगे, बट यहाँ पर जो दिस लिखा है इसको हम कट कर यहाँ पर दिस की प्लेस पर क्या लिख देंगे, प्रिंटर। क्या लिखा हमने, प्रिंटर, और इसको यहीं से हम टिक कर लेंगे। तो हमारा आंसर हो जाएगा, प्रिंटर इज एन इम्पोर्टेंट आउटपुट डिवाइस ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम, इट गिव्स ए प्रिंटेड आउटपुट ऑफ द रिजल्ट दैट अपीयर्स ऑन द मॉनिटर स्क्रीन। प्रिंटेड आउटपुट इज ऑल्सो कॉल्ड हार्ड कॉपी। देर आर 3 मेन टाइप्स ऑफ प्रिंटर, डॉट मैट्रिक्स, इंकजेट एंड लेजर। तो ये हमारा आंसर, यहाँ तक हम इसको टिक कर लेंगे, ये हमारा आंसर नंबर 6। बस आपको याद के रखना है कि दिस को कट कर आपको क्या लिखना है उसकी प्लेस पर, क्या लिखना है, प्रिंटर, PRINTER। तो हमारा आंसर यहाँ से टिक किया हमने, और यहाँ तक इसको टिक किया है, और आंसर नंबर 6 हमने इसमें डाल लिया है। और इसकी क्वेश्चन वाली प्लेस पर भी हम इसका पेज नंबर लिख देंगे, जो कि पेज नंबर 8 है। ओके, तो ये चैप्टर हमारा
कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे हमने पेज नंबर 8, पेज नंबर 7, पेज नंबर 6, पेज नंबर 6, पेज नंबर 5, पेज नंबर 5 ये राइट कर लिया है। अब अवर चैप्टर फर्स्ट इज कंप्लीटेड। ओके, यू ऑल्सो कंप्लीट योर चैप्टर 1। ओके, सारे आंसर्स आप बुक में राइट कर लेंगे, जैसे कि हमने एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं। एक क्वेश्चन कर लिया हमने, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, टिक द करेक्ट वाला आंसर कर लिया है, ट्रू फॉल्स कंप्लीटेड। फिल द ब्लैंक्स, मैच द फॉलोइंग फुल फॉर्म क्वेश्चन एंड शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन वी आल्सो कंप्लीटेड। नाउ यू विल लर्न ऑल द क्वेश्चन आंसर्स ऑफ लेसन 1 इन योर होमवर्क। ओके, आपको लेसन 1 के सारे क्वेश्चन आंसर्स लर्न करना है होमवर्क में। ओके, इट्स योर होमवर्क। थैंक यू।